घुमा। हाँ घुमा घुमा घुमा। ये फैक्ट्री का फिटेड पंप है। इधर कुछ भी हम लोग कुछ भी चेंज नहीं किए हैं। तो दोस्तों हमारा ये एडवांस का स्लरी पंप है और इस पंप से आवाज़ क्यों आ रही है आज के इस वीडियो में हम जानेंगे इसको डिटेल में। तो दोस्तों लग रही है वीडियो में, और वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इस पंप से आवाज़ क्यों आ रही है, इस पंप से आवाज़ आने का क्या कारण है। कोई भी नया पंप चलाएंगे तो हम सबसे पहले आवाज़ को उसकी पहचानेंगे, कहीं एब्नॉर्मल साउंड तो नहीं है। तो इस साउंड को कैसे दूर करेंगे इस वीडियो में आज हम क्लियरली बताएंगे। तो देखिए दोस्तों, इसका नीचे का बोल्ट लूज हो गए और इसकी जो हाउसिंग है थोड़ी सी वो शिफ्ट हो गई है, यानी 2 mm आगे की तरफ शिफ्ट हो गई है, जिससे जो इम्पेलर है पीछे बैक लाइनर में टच होने लगा दोस्तों। तो हम इसके ऊपर के बोल्ट लूज करके उसकी हाउसिंग को बराबर उसकी जगह पर पहुंचा देंगे, थोड़ा आगे की तरफ शिफ्ट कर देंगे, जिससे हाउसिंग का जो गैप दिख रहा था वो दिखना बंद हो गया है। उसके बाद हम पंप को घुमा कर देखेंगे, तो हमारा जो पंप है उससे साउंड बंद हो गया है। यानी पहले जो हमारा इम्पेलर था पंप का वो पीछे की तरफ बॉडी में टच हो रहा था, क्योंकि हाउसिंग जो थी पीछे को खिसक गई थी थोड़ी सी, बोल्ट लूज होने के कारण, जिसकी वजह से पंप साउंड कर रहा था। अभी पंप में कोई भी साउंड नहीं है, देखिएगा स्मूथली चल रहा है। ये बोल्ट भी हमने बराबर सेट कर दिया है और उसको लॉक भी कर दिया है। ये हाउसिंग का गैप हमने जो है बराबर कर दिया है, ये पहला आगे की तरफ शिफ्ट हो गई थी, अभी इसको बराबर कर दिया तो, और ये साउंड जो पंप का बंद हो गया दोस्तों। तो दोस्तों अगर यह वीडियो आपको पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना और दोस्तों के साथ शेयर करना, ताकि जो जिसको भी इस पंप के बारे में नॉलेज नहीं हो तो वो इस पंप की नॉलेज ले सके। और दोस्तों हमने ये पंप की वी बेल्ट लगा के प्लांट को चालू कर दिया है, अभी स्मूथली हमारा प्लांट चल रहा है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो फ्रेंड, क्रेशर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो आप मुझे बेफिक्र कमेंट कर सकते हैं। कोई भी इशू है मैं आपका इशू सॉल्व करा कर दूंगा। अभी हमने थिकनर में देखो पानी भर दिया पूरा, और पूरा प्लांट हम रनिंग कर रहे हैं लोड पे, और बढ़िया हमारा स्मूथली चल रहा है। ये एडवांस का स्लरी पंप है जो हमारा हाइड्रोसाइक्लोन को फीडिंग देगा खींच के, वो पंप था दोस्तों ये अभी जो हमारा थिकनर है, देखिए पूरा थिकनर भी हमारा बढ़िया प्रॉपर कर रहा है।